नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है फार्मा स्टडी चैनल पर, जहां हम दवाओं और स्वास्थ्य से जुड़ी सही और जरूरी जानकारी आपके तक पहुंचाते हैं। आज का हमारा विषय है बिना डॉक्टर की सलाह के खांसी की दवा कॉफ सिरप लेना, फायदे या नुकसान। खांसी हमारे शरीर का एक प्राकृतिक तरीका है जिससे शरीर गले और फेफड़ों से कफ या संक्रमण को बाहर निकालता है, लेकिन अक्सर लोग बिना डॉक्टर से पूछे मेडिकल स्टोर से कोई भी खांसी की दवा खरीद लेते हैं। सोचते हैं साधारण खांसी है, सिरप ले लेते हैं। यहीं से शुरू होता है खतरा। दोस्तों, हर कॉफ सिरप एक जैसा नहीं होता। कुछ सिरप खांसी दबाते हैं जैसे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, कुछ कफ निकालते हैं गुआइफेनिसिन, कुछ एलर्जी घटाते हैं क्लोरफेनिरामाइन और कुछ नाक खोलते हैं फेनाइलेफ्रीन। लेकिन क्या आप जानते हैं ये दवाएं हर उम्र में सुरक्षित नहीं होती? आइए जानते हैं इनका असर अलग अलग उम्र पर। 5 साल से कम उम्र के बच्चों में WHO और भारत सरकार की गाइडलाइंस के अनुसार 5 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी की दवा देना खतरनाक हो सकता है। इन सिरप्स से बच्चों को सांस रुकने, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, बेहोशी, नींद और कभी-कभी जान का खतरा तक हो सकता है। इस उम्र में बेहतर है गर्म पानी, भाप लेना या शहद 1 साल से ऊपर के बच्चों में का उपयोग। ये ज्यादा सुरक्षित और असरदार है। 5 से 12 साल तक के बच्चों में अगर डॉक्टर ने न बताया हो तो सिरप की मात्रा में जरा सी गलती भी नुकसान पहुंचा सकती है। कई सिरप में कोडीन या अल्कोहल होता है जो बच्चे में आदत, हैबिट या स्लीपीनेस पैदा कर सकता है। इसलिए इस उम्र में खुद से सिरप देना बिल्कुल नहीं। वयस्कों वयस्कों में भी बार बार खांसी की दवा लेना शरीर को आदी, एडिक्टेड बना सकता है। कुछ लोग कोडीन या डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन सिरप का दुरुपयोग करते हैं, जिससे ड्रग डिपेंडेंस और मेंटल कंफ्यूजन जैसी समस्या हो सकती है। अगर खांसी 7-10 दिन से ज्यादा चल रही है तो ये टीबी, एलर्जी या अस्थमा का संकेत हो सकता है। दवा से नहीं, डॉक्टर से इलाज जरूरी है। बुजुर्गों, एल्डरली जेरियाट्रिक्स में इन दवाओं से नींद, ब्लड प्रेशर बढ़ना या हार्ट डिजीज और शुगर की दवाओं से इंटरेक्शन हो सकता है। इससे गिरने का खतरा और कंफ्यूजन जैसी दिक्कतें भी बढ़ सकती हैं। फायदे कब है? जब डॉक्टर ने जांच के बाद सही दवा और सही मात्रा बताई हो। ड्राई कॉफ में एंटीटसिव, वेट कॉफ में एक्सपेक्टोरेंट, एलर्जी कॉफ में एंटीहिस्टामीन, सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर लें। निष्कर्ष, बिना प्रिस्क्रिप्शन खांसी की दवा लेना बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सभी के लिए नुकसानदायक हो सकता है। याद रखें, दवा वही सही जो डॉक्टर ने कही। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ अवेयरनेस वीडियो के लिए फार्मा स्टडी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। स्टे सेफ, स्टे अवेयर। फार्मा स्टडी।